तो यार दोस्तों गाड़ी में ना अब एक नई टेक्नोलॉजी भी आ गई। अब देखो ये स्विच आपको सामने दिख रहा है ना, ये ऑन ऑफ का स्विच दे रखा है। तो भाई ये स्विच दे रखा होता है इंजन ट्रैक्शन कंट्रोल का। अब भाई इस फीचर का फायदा क्या है गाड़ी में, अगर ये गाड़ी में आपकी फीचर है ना, तो अगर गाड़ी स्लिपरी कंडीशन पे चल रही है या बर्फ पे चल रही है, चिकनी किसी मिट्टी में फंस गई है, तो ये इसका काम ये होता है भाई, उस पहिए के जो भी पहिया आपका फिसल रहा है उसके आरपीएम को मेंटेन करता है या आरपीएम को कम कर देता है, जिससे गाड़ी फिसलने वाली जगह से इजीली निकल जाती है। तो भाई अगर वीडियो अच्छी लगी और ये फीचर भी अच्छा लगा हो तो लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो।